खांसी होने पर गर्म तरल पदार्थ, चाय, सूप पिएं, शहद खाएं, गुनगुने पानी से गरारे करें और भाप, स्टीम लें। बलगम पतला करने के लिए खूब पानी पिएं, अदरक तुलसी का सेवन करें, धुएं से बचें और आराम करें। अगर खांसी 2 से 3 सप्ताह से अधिक रहे या तेज बुखार हो तो डॉक्टर को तुरंत दिखाएं। खांसी में क्या करें? विस्तृत घरेलू उपाय। गर्म तरल पदार्थ और भाप, पर्याप्त पानी पिएं, अदरक वाली चाय या हर्बल टी गले को नमी देती है। गर्म पानी की भाप या ह्यूमिडिफायर से गले की खराश और जकड़न कम होती है। शहद, हनी 1-2 चम्मच शहद रात में सोने से पहले या गर्म पानी चाय में मिलाकर लेने से खांसी की गंभीरता कम होती है। गरारे, गार्गलिंग, नमक के गर्म पानी से दिन में 2 से 3 बार गरारे करने से गले की सूजन और बलगम में आराम मिलता है। अदरक और हल्दी, अदरक को चबाना या हल्दी वाला दूध पीना संक्रमण से लड़ता है और गले की जलन को कम करता है। धुएं और जलन से बचाव, सिगरेट के धुएं, धूल और तेज खुशबू वाली चीजों से दूर रहें क्योंकि ये श्वसन नली में सूजन बढ़ा सकते हैं। सिर ऊंचा करके सोएं, रात में सोते समय सिर के नीचे अतिरिक्त तकिया लगाएं, इससे बलगम गले में नहीं जमता। अजवायन और पुदीना, अजवायन को चाय में मिलाकर पीने से बलगम बाहर निकलता है और छाती में आराम मिलता है। डॉक्टर के पास कब जाएं? खांसी 2 से 3 सप्ताह से ज्यादा समय तक बनी रहे, सांस लेने में तकलीफ या सीने में तेज दर्द हो, खांसी के साथ तेज बुखार या खून आए। क्या न करें? ठंडा पानी या ठंडे पेय पदार्थ न पिएं, धूम्रपान न करें, डेयरी उत्पादों से परहेज करें अगर बलगम ज्यादा हो। 12 महीने से कम उम्र के बच्चों को शहद न दें।